मेरा बेबी फीड करते ही वोमिट कर रहा है, या मैं अपने बेबी को बर्प कैसे कराऊं, या मैं अपने बेबी को डकार कैसे दिलाऊं। यह है डे टू डे में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। आइए जानते हैं कुछ कॉमन तरीके। पहला है, जैसे आप बेबी को फीड करवा रहे हैं उसी पोजीशन में आप 5 to 10 मिनट्स के लिए रखिए। दूसरा जो तरीका है, बेबी को कंफर्टेबली आप अपने शोल्डर की तरफ लें, उसका फेस एक तरफ टर्न करें। इसमें आप एक कपड़ा काम में ले सकते हैं ताकि बेबी जो वोमिट अगर बाय द वे करे तो आपके कपड़े खराब ना हो। तीसरा तरीका जो सबका फेवरेट होता है वो है बेबी को सिटिंग पोजीशन में रखना। सिटिंग पोजीशन में ऐसे पकड़ना और बेबी को टैप करना, बेबी को टैप करना, जेंटल टैप करना। और दो तरीके और होते हैं जो आप बेबी को बर्प कराने के लिए यूज कर सकते हैं। पहला है, बेबी को आप उल्टा लेटाएं, बेबी का गर्दन एक तरफ करें। याद रखिए जब बेबी एकदम फुल हो तब ये पोजीशन आप कोशिश करें कम से कम काम में लें। एक जो तरीका होता है वो होता है फुटबॉल होल्ड। ये फुटबॉल होल्ड होता है, ये फादर के लिए एकदम अप्रोप्रिएट है। थोड़ा सा हमें इसमें ध्यान क्या रखना है, जब बेबी का पेट एकदम फुल हो, बेबी एकदम फुल फीड ले चुका हो, तब आपको उसको इस तरीके से बर्फ नहीं कराना है। सबसे जरूरी बात, बेबी को अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, सिंपल 5 to 10 मिनट्स के लिए बेबी को इस तरीके से होल्ड करके रखें। बेबी अगर वोमिट कर दे तो उसके गर्दन को टिल्ट करना, पोजीशन कोई भी हो, बेसिक सेम है। बच्चे का जो वोमिट है वो उसकी सांस नली में नहीं जाना चाहिए। यही बर्पिंग का मेन उद्देश्य है। कुछ कुछ बच्चे बर्प करते हैं, कुछ नहीं करते हैं, कुछ बर्प के साथ वोमिट करते हैं। सारी चीज़ें नॉर्मल हैं। अगर बच्चे का वेट गेन हो रहा है, बच्चा मदर का मिल्क ले रहा है, तो सारी चीज़ें नॉर्मल है। उस चीज़ के लिए हमें एकदम भी चिंता नहीं करना है।